मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक जीरा ड्रिंक। जीरा ड्रिंक कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये देखिए, बूंद जीरा इसमें मैं डालूँगी और इसको तब तक उबालूँगी जब ये आधा रह जाए। और ये जब हमें कोल्ड कफ होता है तो उसके बाद ये हमें हमारे कफ में निकालने को बहुत कम होता है। ये ड्रिंक वेट लॉस में भी बहुत फ़ायदेमंद है। ये देखिए, ये तब तक पकाना है जब तक इसका पानी आधा ना रह जाए। सिर्फ हमें आधा कप चाहिए। हम मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये दालचीनी का थोड़ा सा पाउडर। दालचीनी का पाउडर हमें वेट कम करने में भी बहुत हेल्प करता है। जीरे के साथ साथ दालचीनी भी बहुत ज़रूरी है इसमें डालना। अब हम इसको, ये आधी रह गई है, आधा कप। अब हम इसको कप में छानेंगे और गरम गरम आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा हनी भी मिक्स कर सकते हैं, वो आपके टेस्ट के अनुसार है। अगर आप इसको ऐसे ही यूज़ करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। हर्बल टी।